Good morning. Good morning from Nagpur. It's 6:30 in the morning और आज हम जा रहे हैं रोड ट्रिप। हाँ, मैं और मेरे कॉलेज के कुछ दोस्त। बात ऐसी है कि अभी खाना बहुत हो गया है, पेट ये देखिए बैकग्राउंड में आवाज दे ही रहे हैं लोग। ये देखो, ये बंदा देखो। तो ऐसा है कि अभी सबने बहुत ज्यादा खाना खा लिया है, तो अब किसी की इच्छा नहीं कहीं जाने की। अभी 150 किलोमीटर घर पे जाना है, तो बहुत ज्यादा अभी नींद आ रही है। आप मेरे आंखों में देख सकते हैं। बोला पिछले वीडियो में अभी ज्वाइन हुआ हमारे साथ, बोले इसको भी जामसावली लेके चलते हैं। चल रहा है कि छोड़? नहीं छोड़। वो अलग ही डर रहा है कैमरा देख के। अभी वो कैमरा देख के डरता है। बट यार कुछ भी हो, मौसम बहुत ज्यादा जबरदस्त है। मजा आया, और मैं ये जो मजा है हिंदुस्तान के हर व्यक्ति को देना चाहता हूँ। तो अभी जामसावली ऑलमोस्ट 10 किलोमीटर दूर है, और वहाँ से जो वाटरफॉल है वो शायद 2 किलोमीटर दूर है। अभी चलते हैं वहाँ। वैसे बारिश तो ऑलमोस्ट रुक गई है, बट देखते हैं अभी आगे आगे क्या होता है। कौन से चलते ना निकलते? ये लोग तो पूरे हो गए, अभी पूरे पैक हो गए हैं ये लोग। तो फाइनली हम लोग अपने डेस्टिनेशन पे पहुंच चुके हैं, जैसे कि आप देख सकते हैं।
तो अभी बेसिकली ये पहाड़ पे जाने का सोचा है। अभी वहाँ से हमें रास्ता दिखा है और ये दोनों देखो ऑफ रोडिंग करते हुए, इनकी गाड़ी तो पक्का फंसेगी। तुम्हारी गाड़ी फंसने वाली है बेटा। और ये अपने दूसरे राइडर जो बहुत ज्यादा एकदम, ए भाई भाई सुन, दिखा मैं निकालता गाड़ी। भाई वो दे। और अभी मैं आपको जो व्यू दिखाऊंगा बहुत ही प्यारा। ये देखिए ये पहाड़। क्यों भी ओवर एक्टिंग करता है साला, ओवर एक्टिंग की औलाद। अब तेरे को बराबर होता नहीं क्या बोलने को। ये पहाड़ पे हम लोग जा रहे हैं। अभी चढ़ने का रास्ता देख रहे हैं, रास्ता कहाँ से पता नहीं। A few moments later. पंछी बनूं उड़ता फिरूं मस्ती करने, आज मैं हो जाऊं। अबे बिल्लो रानी बजा, बिल्लो रानी। म्यूजिक। शहर में दूसरे कोई नहीं तुझसे बिल्लो रानी कहो तो अभी जान दे दूं, बिल्लो रानी कहो तो अभी जान दे दूं, बिल्लो रानी कहो तो अभी, बिल्लो रानी, बिल्लो रानी कहो तो अभी जान दे दूं, बिल्लो रानी कहो तो अभी जान दे दूं। कभी कभी मंजिल पर पहुंचना ज़रूरी नहीं होता। कुछ रास्ते इतने अच्छे होते हैं कि मंजिल से ज़्यादा सफ़र याद रह जाता है।